हाँ तो गाइस मैं बोल रहा था, इसका मैंने देखो स्विच ये डाल दिया है। ये मेरे पास एक फ़ोन आया था Oppo A37 और इसका मैंने आउटर बटन भी डाल दिया माशाल्लाह, सेम कलर का मिल गया तो। और ये मैंने इसका बैटरी डाल दिया है। बैटरी में जो गारंटी वारंटी लिखते हैं इसे, ताकि पहचान में रहे, नेक्स्ट टाइम आएगा कस्टमर तो हमको मालूम पड़े, उस हिसाब से डालना पड़ता है। तो मैंने इसका डेट डाल दिया है। टारगेट की बैटरी मिली इसकी, ठीक है। अभी मैं इसको ऑन करता हूँ। मैं ऑन करके चेक कर चुका हूँ ऑलरेडी, और आपको दिखाता हूँ क्योंकि इसका देखो ऑन हो गया। ये काफ़ी पुराना मॉडल है, लेकिन अभी भी बहुत जन के पास है और अच्छा खासा चलता भी है। अभी नेट में लगा नहीं है, इसके लिए नहीं चला। जैसे इंटरनेट सिम कार्ड अभी बाहर है। ये चालू हो गया, ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज इसका काम हो गया, ठीक। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।